तो रात के समय में भी हमें टिनिटस कम फील हो, इसके लिए ज़रूरी है कि हम अपने कमरे में, अपने कान के पास या कान के अंदर कुछ ऐसी डिवाइसेस का इस्तेमाल करें जो कि कान के आसपास एक तरह का शोर करती रहें, जिसके कि हमें टिनिटस कम फील हो। इसे हम कहते हैं टिनिटस मास्किंग थेरेपी। शोर करने वाला पंखा, कूलर, एसी या एयर प्योरीफायर एक्सेट्रा। अगर आप कमरे में शोर नहीं करना चाहते हैं तो अपने कान के पास में टिनिटस मास्किंग डिवाइसेस का यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि पिलो स्पीकर यानी तकिए में स्पीकर होना, हेडफोन या ईयर प्लग का यूज़ करके कान में कुछ हल्की सी म्यूज़िक चला सकते हैं। इसके अलावा इन द ईयर मास्किंग डिवाइसेस भी आती हैं, यानी ये ऐसी मशीनें होती हैं जिन्हें आप अपने कान में लगा सकते हैं और इन मशीनों में जो शोर सेट किया जाता है वो आपके टिनिटस से मैचिंग होता है।